हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका आउट ऑफ बॉक्स चैनल पे। हम आज करने वाले हैं अनबॉक्सिंग लैबकेयर का कीबोर्ड है जो हमारे पास अभी आया है। हम आज उसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और जानने वाले उसका क्या कॉस्टिंग है। दोस्तों, मैंने होलसेल मार्केट में जाके ये कीबोर्ड ख़रीदा है जो हम लोग का बजट नहीं था इतना, इसलिए हमने कम प्राइस वाला कीबोर्ड चुना है इस बार। और देखिए इसका क्या कॉस्टिंग है। मार्केट रेट के हिसाब से ये कीबोर्ड है, देख लो दोस्तों इसकी ब्रांडिंग। लैबकेयर का कीबोर्ड है, 1 ईयर वारंटी के साथ आता है। ये है इसकी वारंटी। यहाँ पे जो शॉप दिए नंबर, इसका एड्रेस दिया उन्होंने भिवंडी का और सर्विस सेंटर का भी, और हेल्पलाइन नंबर भी दिया है, यहाँ पे मेंशन किया है उन्होंने। और ये यूएसबी के साथ आता है कीबोर्ड। और इसका प्राइस है, आप देख रहे हो यहाँ पे, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। 450 के करीब 450 इसका प्राइस है। ये मैंने होलसेल मार्केट में जाके ख़रीदा है। ये मुझे 250 रुपये में कीबोर्ड आया है, जो कि लो बजट में बहुत ही अच्छा प्राइस में मिला है मुझे ये कीबोर्ड। 450 के प्राइस में बेस्ट है और इसके बॉक्स क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। देखते इसको अनबॉक्सिंग करके दोस्तों। देखो इसका लुक्स गाइस। इसका मैं रैप हटा देता हूँ, बॉक्स साइड में डाल देता हूँ। बॉक्स के साथ हमें जो उसका डिटेल्स आए, डेस्कटॉप कीबोर्ड है, हाँ में किस में अटैच होगा ये दिखाएं। ये वारंटी दिया है, वारंटी कार्ड है दोस्तों। ये हमें कीबोर्ड के साथ आया है, वारंटी कार्ड है। और ये दोस्तों फाइनली ये कीबोर्ड है जो बहुत ही ये रहा दोस्तों कीबोर्ड है, लैबकेयर का है। देख रहे हो कीबोर्ड। इसमें मल्टी फंक्शन भी दिए है दोस्तों, जो यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन के लिए भी दिया है, ये म्यूज़िक स्टॉप करने के लिए और ऑन ऑफ करने के लिए, नेक्स्ट करने के लिए, ये साउंड कम ज़्यादा करने के लिए भी दिया है उन्होंने ये। और कीबोर्ड क्वालिटी तो है बेस्ट है, 250 रुपये में अच्छा है। कम प्राइस में तो इतना ही आएगा। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा लैबकेयर का जो है लैपटॉप कीबोर्ड है। ओवरऑल इसकी क्वालिटी तो ठीक है, प्राइस के हिसाब से देखेंगे तो ठीक ही लग रहा है मुझे। इसका बजट लो हो, एक कीबोर्ड ले सकता है जो मार्केट में अवेलेबल है, या तो आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। लैबकेयर का ये कीबोर्ड ऑनलाइन भी अवेलेबल है, बस थोड़ा आपको प्राइस में कम ज़्यादा होगा। और यहाँ पे लैबकेयर की ब्रांडिंग दी है पीछे के साइड, और ये आगे के साइड ही दी है जो लैबकेयर। और ये चाइना में मैन्युफैक्चर होता है दोस्तों। आज के लिए इतना ही दोस्तों। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करना।